द्रास के पार्सल की अनबॉक्सिंग करते हैं। अनबॉक्सिंग तो नहीं है वैसे, ये अनपैकिंग है। अब हम इसकी अनपैकिंग करते हैं। वैसे मैंने ये इसमें LED स्पोर्ट वॉच है, ये मुझे आज रिसीव हुई है। मैंने इसका 31 अक्टूबर को इसका ऑर्डर करा था, लेकिन अभी बीच में हालात ख़राब थे तो मुझे ऑर्डर मिल नहीं पाया, तो आज ये मिला है। आज 5 नवंबर हो गई है, तो वरना ये द्रास के जल्दी ऑर्डर आपको रिसीव हो जाता है। मैक्सिमम 2-3 दिन में आपको रिसीव हो जाता है द्रास का ऑर्डर। मुझे 5 दिन हो गए, 5-6 दिन लग गए। अब चले, अब हम इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। ये वॉच है, इतनी अच्छी पैकिंग में भेजा है बस। ये देखें, ये 2 वॉचें, ये 185 की मुझे डिलीवरी चार्जेस के साथ पड़ी हैं दोनों वॉच। काफ़ी अच्छे रेट में सस्ते मुझे मिल गई है ये वॉच। मैं चाहता हूँ 11/11 का आप भी फ़ायदा उठाएं। द्रास पे वो 11/11 के ऑफ़र चल रही है, टीवी पे भी आता है, आप लोग ने देखा होगा। आप लोग भी उसका फ़ायदा उठाएं। ये देखें, वैसे ही मेरी हाथ से तो काफ़ी बड़ी है, हम इसको कट भी कर सकते हैं। ये चीज़ है, हम इसको यूँ खींचेंगे। ये देखें, अब जितना आपको यहाँ से यहाँ कट करना है, इसकी ये साइड भी निकल जाती है, आप यहाँ से भी कट कर सकते हैं। ये देखें, अभी हम ये लगा देते हैं। देखें, ये बन जाएगा। ये बहुत अच्छा है। इसमें मैग्नेट ये लगा हुआ है, एक मैग्नेट ये लगा हुआ, एक मैग्नेट इसमें ये लगा हुआ। सही है। अब मैं आपको इसको पहन के दिखाता हूँ कि मेरे हाथ पे कैसी लग रही है। मैं तो कट करूँगा क्योंकि काफ़ी चौड़ी है। सही है, अब मैं आपको पहन के दिखाऊँगा। तो आप भी इस ऑफ़र से फ़ायदा उठाएं, 11/11 के ऑफ़र से। ये काफ़ी सारी इसमें आ रही थी, एक 99 काफ़ी सारे कलर्स में, लेकिन इसमें ये था कि द्रास वाले कलर्स कुछ और भिजवाते हैं, लेकिन मुझे तो वही रिसीव हुआ है जो मैंने मंगवाया था, ब्राउन और ब्लैक। इसमें 99 की भी एक थी, लेकिन मुझे 150 की 2 आ रही थी। मैंने ये 150 की 2 का ऑर्डर कर दिया था। तो इसमें टाइम भी सेट हो जाता है, लेकिन इसमें भी टाइम तो गलत हो रहा है। टाइम तो मैं सेट कर लूँगा। तो अब मैं आपको ये वॉच पहन के दिखाऊंगा, आप भी इस ऑफ़र का फ़ायदा उठाएं। 185 की मुझे पड़ी हैं विद डिलीवरी चार्जेस के साथ। वैसे 155 की थी ये दो, 35 रुपीज़ डिलीवरी चार्जेस थे। ये मुझे आज 5 दिन के बाद रिसीव हुई है। तो बस इतना ही। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है तो वीडियो के नीचे रेड सब्सक्राइब बटन को दबा दें और वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। मैं आपको ये वीडियो के लास्ट में आपको अपने हाथ पे पहन के दिखाती हूँ घड़ी कैसी लगेगी। दोस्तों, जब मैंने ये वॉच पे टाइम सेट करा ना, तो जब मैंने इसका बटन दबाया तो मैंने इसमें देखा ये टाइम आ रहा है। वीडियो में इतना अच्छा नहीं लग रहा, वीडियो में फ्लैश लाइट भी है ना, तो इसमें टाइम ऑरेंज सा लग रहा है। इसमें टाइम भी आ रहा है, इसमें डेट आ रही है, मंथ लिखे हुए आ रहे हैं, और इसमें सेकंड भी आ रहे हैं। ये काफ़ी अच्छी वॉच है। 150 की 2 वॉच मुझे मिली हैं और डिलीवरी चार्जेस 35 थे, तो ये 185 की टोटल पड़ी हैं। और इसको मुझे इतना कट करना पड़ा, इतना इसको कट कर। अब देखें, अब मैं आपको इसका हाथ पे पहन के दिखाता हूँ कि इसका लुक कैसा लगता है। ये काफ़ी इजीली है, आराम से आप पहन सकते हैं। ये देखें, इसका काफ़ी अच्छा लुक है। आप लोग भी इसे बाय कर सकते हैं। 11/11 का आप लोग भी फ़ायदा उठाएं। तो अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है तो रेड सब्सक्राइब बटन को दबाएं, वीडियो को लाइक करें, शेयर भी करें और कमेंट करके बताइएगा आपको ये LED स्पोर्ट वॉच कैसी लगी। तो सही है, अल्लाह हाफ़िज़।